जय हिंद दोस्तों। आपके अपने YouTube चैनल लॉग स्टडी पॉइंट में मैं राजेश लोगरे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, उम्मीद है आप रोजाना की तरह बेहतर एवं खुश होंगे और आपका परिवार भी बेहतर एवं खुशहाल होगा। दोस्तों, आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं आज MP हाई कोर्ट आपसे किस प्रकार से टाइपिंग करवाता है, आपका जब मेंस पेपर होता है दोस्तों, तो आपको किस प्रकार की टाइपिंग के लिए बुलाता है, कैसी आपको टाइपिंग करनी होती है दोस्तों, तो वो मैं आपको आज बताऊंगा दोस्तों। तो आप हमारे वीडियो में बने रहिए, क्योंकि आज मैं MP हाई कोर्ट के ऑफिशियल वेबसाइट पर जो मॉक टेस्ट होता है उसके माध्यम से दोस्तों मैं बताऊंगा आपको कि हिंदी की टाइपिंग कैसी होती है दोस्तों, इंग्लिश की टाइपिंग आपको कैसे करना है दोस्तों। यदि दोस्तों आपको टाइपिंग स्पीड बढ़ाना है या तो आपको 60, 70, 80 की स्पीड यदि आपको लाना है, तो दोस्तों मैं आपको एक दवा बताऊंगा दोस्तों, आपको एक रामबाण बताऊंगा दोस्तों, जिससे आप अच्छी से अच्छी टाइपिंग सीख सकते हैं और आप अच्छे से अच्छे आपकी स्पीड ला सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो के मैं लास्ट में बताऊंगा। पहले मैं वीडियो में आपको ये बताऊंगा दोस्तों को आपको MP हाई कोर्ट हिंदी की टाइपिंग कैसे करना है MP हाई कोर्ट के लिए, और आपको इंग्लिश की टाइपिंग कैसे करना है, किन किन बातों का ध्यान रखना है हिंदी की टाइपिंग में, किन किन बातों का ध्यान रखना है इंग्लिश टाइपिंग में। उसके बाद दोस्तों मैं बताऊंगा कि आप आपकी टाइपिंग में इम्प्रूव कैसे ला सकते हैं, आपकी टाइपिंग स्पीड कैसे बढ़ा सकते हैं, ये हम जानेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं कि MP हाई कोर्ट में आप कैसे टाइपिंग कर सकते हैं। तो पहले दोस्तों हम MP हाई कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर जो मॉक टेस्ट है उसको ओपन कर लेते हैं दोस्तों। तो आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा मॉक टेस्ट के लिए। वहीं बात कर लेते हैं दोस्तों, हम यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे आई एम रेडी टू बीइंग पे क्लिक करेंगे दोस्तों, तो आपको दोस्तों इस प्रकार का कुछ इंटरफेस देखने को मिलेगा दोस्तों। यहाँ पे आप ऐसे टाइपिंग कर सकते हैं दोस्तों। हम आपको ये टाइपिंग करके दिखाते हैं कि आप कैसे टाइपिंग हिंदी में कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपने देखा कि टाइपिंग आप कैसे कर सकते हैं, बिना कोई गलती, बिना कोई बैक, बिना कोई स्पेस के आपको टाइपिंग करना है। आपको किसी भी शब्द को बार बार नहीं लिखना है और आपको बैक स्पेस का इस्तेमाल भी नहीं करना है दोस्तों। और दोस्तों, आपको एक बात और बता दूं मैं कि आपको MP हाई कोर्ट में यदि आप असिस्टेंट ग्रेड 3 के लिए यदि आप एग्जाम दे रहे हैं, टाइपिंग करने के लिए आप मेंस में जा रहे हैं दोस्तों, तो आपको 84 गलतियां से यदि ज़्यादा गलती करेंगे, 84 गलती से यदि आप ज़्यादा गलती करते हैं दोस्तों, 84 गलती से ज़्यादा गलती करते हैं दोस्तों, तो आपके कोई भी अंक नहीं जोड़े जाएंगे। वहीं बात करते हैं दोस्तों हम इंग्लिश टाइपिंग की, तो आप देख लीजिए पहले ये इंग्लिश टाइपिंग का वीडियो, उसके बाद हम इंग्लिश टाइपिंग के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों, आपने देखा इंग्लिश वीडियो में कि आप किस प्रकार से इंग्लिश वीडियो की भी टाइपिंग कर सकते हैं दोस्तों। MP हाई कोर्ट इस प्रकार से ही आपको टाइपिंग ली जाती है। जब आपका मेंस के लिए एग्जाम होता है तो एग्जाम सेंटर में आपको इस प्रकार से ही टाइपिंग करनी होती है दोस्तों। और दोस्तों, आपको इंग्लिश टाइपिंग में भी मैं बता दूं दोस्तों कि आपको गलतियां नहीं करना है, आपको बैक स्पेस नहीं दबाना है, आपको गलत शब्दों का या गलत टाइपिंग बिल्कुल भी नहीं करना है दोस्तों। और दोस्तों, मैं स्टेनोग्राफर वालों को, सभी दोस्तों को बताना चाहूँगा कि आप यदि 120 गलतियों से यदि ज़्यादा गलती करते हैं तो आपके नंबर नहीं जोड़े जाएंगे, आपको 120 गलतियां नहीं करना है। तो दोस्तों, मैं सभी विद्यार्थियों से बस एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि आपको बैक स्पेस और गलत टाइपिंग नहीं करना है दोस्तों। मैं अब आपको बताऊंगा कि आप अपनी टाइपिंग कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, कैसे आपकी स्पीड बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बोला था कि मैं लास्ट में आपको बताऊंगा कि आपको टाइपिंग स्पीड कैसे बढ़ा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूं टाइपिंग स्पीड कैसे बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, कोई भी ऐसी दवा, कोई भी ऐसी चीज नहीं है दोस्तों जो आपकी टाइपिंग स्पीड बढ़ा दे। पूरे यूट्यूब पे चले जाइए, आपका कोई भी यूट्यूबर आपका टाइपिंग स्पीड नहीं बढ़वा सकता दोस्तों। कोई भी चीज या कोई भी दवा ऐसी नहीं है जो आपको एक दिन में आपको 70, 80 या 100 से ज़्यादा की स्पीड दिला सके। दोस्तों, आप पूरे YouTube पे जाके देख, हर यूट्यूबर ने किसी ने डाला है कि 2 दिन में आप स्पीड बढ़ाइए, 3 दिन में आप स्पीड बढ़ाइए, 4 दिन में स्पीड बढ़ाइए। तो दोस्तों, ऐसा कोई भी आपको वीडियो या कोई भी आपको यूट्यूबर आपकी स्पीड नहीं बढ़वा सकता। तो दोस्तों, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है, क्योंकि एक दिन में टाइपिंग नहीं बढ़ती है दोस्तों। दोस्तों, जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतनी ज़्यादा आपकी स्पीड बढ़ेगी। द मोर you are practice the more you are gain।
दोस्तों जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतनी ज़्यादा आपको इम्प्रूव्ड टाइपिंग में होगी। दोस्तों मैं आपको टाइपिंग के 3 आपको पॉइंट बताऊंगा जिससे आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी हो सकती है, ग्रोथ कर सकते हैं दोस्तों। सबसे पहला पॉइंट तो दोस्तों मैं आपको ये बताऊंगा कि दोस्तों टाइपिंग करते समय आप जो चेयर पे बैठते हैं तो बिल्कुल स्ट्रेट बैठिए, सीधा बैठिए। आपके सीधे बैठने से दोस्तों आपको आलस नहीं आएगा। दूसरा दोस्तों आपको नींद नहीं आएगी। यदि आप झुककर बैठते हैं टाइपिंग स्पीड में इम्प्रूव्ड नहीं होगा दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों चेयर पर आप बैठेंगे तो आप बिल्कुल स्ट्रेट बैठेंगे, बिल्कुल सीधा बैठेंगे, आपको झुककर नहीं बैठना है। पहला पॉइंट दोस्तों। दूसरा पॉइंट आपको दोस्तों ये याद रखना है कि अपने हाथों को बिल्कुल आराम से कीबोर्ड पर रखना है दोस्तों। बिल्कुल आराम से आपको कीबोर्ड पर हाथ रखना है। आपके पूरे शरीर का वजन अपने हाथों पर नहीं रखना है दोस्तों। आपको क्या करना है दोस्तों, पूरे शरीर का वजन हाथों पे बिल्कुल नहीं रखना है। अपने हाथों को फ्री छोड़ना है, आराम से अपने हाथों को कीबोर्ड पर रखना है। दोस्तों आप यदि किसी इंस्टीट्यूट में या कहीं भी आप टाइपिंग सीखने जाएंगे तो आपसे कहा जाएगा कि टाइपिंग आप हाथ उठा के कीजिए, या टाइपिंग को आप इस तरीके से कीजिए, टाइपिंग को आप उस तरीके से कीजिए। तो दोस्तों आप ऐसा कुछ भी नहीं है कि आप हाथ उठा के करना है या आपको कीबोर्ड से लगा के हाथ टाइपिंग करना है, ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। आप आपकी मर्जी से टाइपिंग कर सकते हैं, जैसा आप कंफर्टेबल फील करें दोस्तों उस तरीके से आप टाइपिंग कर सकते हैं। जैसे आपको कंफर्टेबल फील होगा हाथ रखने में दोस्तों, वैसे आप टाइपिंग अच्छे से इम्प्रूव कर सकते हैं। किसी के कहने से टाइपिंग आपकी इम्प्रूव नहीं होने वाली। आप हाथ नीचे कीबोर्ड के पास रख के भी आप टाइपिंग स्पीड बढ़ा सकते हैं दोस्तों। आप हाथ उठा के टाइपिंग करना चाहते हैं तो वैसे भी आप स्पीड बढ़ सकती है दोस्तों। यदि दोनों नहीं दोस्तों तो आपको जिस प्रकार से भी आपको टाइपिंग आती है उसी की आप बार बार प्रैक्टिस करिए दोस्तों। आपकी टाइपिंग में ग्रोथ वहां से भी हो सकती है दोस्तों। तीसरा मैं पॉइंट आपको बताऊंगा दोस्तों कि आपको कीबोर्ड के बारे में पूर्ण रूप से ज्ञान होना चाहिए दोस्तों। आपको कीबोर्ड के बारे में यदि ज्ञान नहीं होगा दोस्तों तो आपकी टाइपिंग स्पीड नहीं आएगी। क्योंकि दोस्तों जब आप टाइपिंग करोगे तो आपको कीबोर्ड बिल्कुल भी नहीं देखना है। आपको कीबोर्ड को बिल्कुल भी नहीं देखना है दोस्तों। आपको कीबोर्ड का ज्ञान इसीलिए होना चाहिए कि हमको एक बार हमने हाथ जमाया और हम सीधा कंप्यूटर की तरफ जो भी हमको मैटर मिलेगा हाई कोर्ट से, या जो भी हमको कहीं से भी आप टाइपिंग, जहां भी आप किसी ऑफिस में या आप किसी अदर एग्जाम में या सीपीसीटी के एग्जाम में टाइपिंग करेंगे तो आपको कंप्यूटर या जो स्क्रीन पे जो मैटर शो होगा आपको बस उसको देख के टाइपिंग करना है, कीबोर्ड की तरफ नहीं देखना है। तो दोस्तों ये 3 बातें आपको ध्यान रखना है। और तीनों बातों के बाद दोस्तों आपको एक बार मैं फिर कहूँगा कि आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे दोस्तों उतनी ज़्यादा आपकी स्पीड बढ़ेगी दोस्तों। मोर देन प्रैक्टिस मोर देन गेन दोस्तों। तो आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी ज़्यादा आपकी स्पीड बढ़ेगी दोस्तों। एक बात और आपसे कहूँगा मैं, यदि एमपी हाई कोर्ट का पेपर देने वाले हैं दोस्तों तो आप डेली 1 से 2 घंटा टाइपिंग करिए। यदि आप अभी से 1 से 2 घंटा टाइपिंग करेंगे दोस्तों तो आपका मेंस एग्जाम जब होगा दोस्तों तो आपसे गलतियां नहीं होंगी दोस्तों। आप बिल्कुल भी गलती नहीं करेंगे, क्योंकि आप डेली प्रैक्टिस करोगे तो आपको नॉलेज हो जाएगा दोस्तों कि हमको क्या करना है और क्या नहीं करना है। क्योंकि दोस्तों एक मैथ्स का फार्मूला है कि आप जितना आप मैथ्स सॉल्व करोगे आपको उतनी ही ज़्यादा मैथ्स आने लगेगी दोस्तों। तो आप जितनी ज़्यादा आप टाइपिंग की प्रैक्टिस करोगे तो आपको उतना ही ज़्यादा नॉलेज होने लगेगा दोस्तों। दोस्तों बस यही मैं आपको आज बताने वाला था। तो आप सभी दोस्तों को हाई कोर्ट के एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट। आप अच्छे से पेपर दीजिए और अच्छे से आपकी टाइपिंग इम्प्रूव करिए दोस्तों। यदि आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।